एनटीपीसी के 1.26 करोड़ अभ्यर्थी, ग्रुप डी के 1.15 करोड़ अभ्यर्थी इस वीडियो को कान और आंख दोनों खोलकर देख ले, क्योंकि आपकी एग्जाम डेट क्या होने वाली है, जो मीटिंग हुई है, जो लेटेस्ट अपडेट आई है, उसके हिसाब से आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। कौन सा एग्जाम पहले कंडक्ट होगा, ग्रुप डी एग्जाम किस दिन से शुरू होगा, एनटीपीसी एग्जाम किस दिन से शुरू होगा, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको प्रूफ के साथ देने वाला हूं। तो सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को कर दीजिए लाइक, साथ में अगर आपका मन नहीं करता है तो कोई भी जरूरत नहीं है, छोड़ दीजिए। चलिए बात कर लेते हैं आखिरकार आपका जो एग्जाम है कब से शुरू होगा। जैसा कि आप सभी को पता है, दरअसल मामला कुछ ऐसा था, एक साल पहले आप सभी के ग्रुप डी और एनटीपीसी के फॉर्म आते हैं, जहां पर 35,000 और 1 लाख लगभग दोनों की वैकेंसियां थी। यानी एक की वैकेंसी 35,000 के समथिंग थी, दूसरी की वैकेंसी लगभग 1 लाख के आसपास थी। और यहां पर आवेदन किस तरीके से होता है, एनटीपीसी में 1.26 करोड़ आवेदन हो जाते हैं, साथ में अगर यहीं पे ग्रुप डी की बात की जाए तो 1.15 करोड़ आवेदन हो जाते हैं। तो अब कहानी यहीं से शुरू होती है कि बच्चे बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाते हैं कि अब एग्जाम चलिए जून सितंबर या फिर अगस्त तक कंडक्ट करा लिया जाएगा, क्योंकि आरआरबी ने यही बताता है आप सभी को कि सितंबर से पहले पहले हम आपका एग्जाम कंडक्ट करवा लेंगे। तो सभी को उम्मीद रहती है चलिए भाई एग्जाम सितंबर में होगा या फिर अगस्त में होगा, इस तरीके से सभी को उम्मीद बनी रहती है। तो वो 5-6 महीने का टारगेट बनाकर पूरी तरीके से अपनी तैयारी करते हैं। बच्चे जो हैं 5-6 महीने का टारगेट बनाकर अपनी तैयारी करते हैं, लेकिन उसके बाद नया खेल तो तब शुरू होता है जब सितंबर में उनका एग्जाम कंडक्ट नहीं हो पाता है। यानी आरआरबी उनको धोखा देता है, रेल मंत्रालय के साथ साथ इंडियन गवर्नमेंट भी छात्रों को धोखा देती है, उनके साथ विश्वासघात करती है। तो असली मामला अब यहीं से शुरू होता है। अब जब 2 मार्च को प्रोटेस्ट हुआ दिल्ली में जंतर मंतर पर, थोड़े ज़्यादा बहुत बच्चे पहुंचे और थोड़ा बहुत उन्होंने अपने हक के लिए एक आवाज़ उठाई। अब उसके बाद क्या हुआ आप देख लीजिए पूरी तरीके से। उन्होंने आइसोलेटेड कैटेगरी का ईसीए टेंडर जारी किया, ईसीए टेंडर जारी किया। अगर वो करना चाहते तो ये ईसीए टेंडर वो 4 महीने 5 महीने पहले भी जारी कर सकते थे, चाहे वो रेलवे एनटीपीसी का हो या फिर आइसोलेटेड कैटेगरी का हो। लेकिन इसके बाद क्या होता है मैं पूरी तरीके से आपको क्लियर कर देता हूँ। इस दोनों एग्जाम की सच्चाई तो यह है कि आरआरबी एनटीपीसी और ग्रुप डी का एग्जाम ही कंडक्ट नहीं करवाना चाहता था, लेकिन ट्विटर पर जो आरआरबी एग्जाम कराओ ट्रेंड हुआ, उससे कहीं ना कहीं इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर पड़ा, क्योंकि यहाँ पर इलेक्शन भी आने वाले हैं। इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर जब प्रेशर पड़ा तो इनको मजबूरी में ही एग्जाम कंडक्ट करवाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर लगभग 2.5 करोड़ छात्र हैं। 2.5 करोड़ छात्रों को अगर आप धोखा देंगे तो आप कहां निकल कर जाएंगे, ये बात गवर्नमेंट को सोचनी पड़ी। अब वो एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। मेरी बात से आप पूरी तरीके से सहमत रहिए, उनका कोई भी मूड नहीं था इतने आवेदन होने के बाद कि हम एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे, चाहे वो रेलवे एनटीपीसी का हो या फिर ग्रुप डी का हो। लेकिन अगर बात की जाए, अभी बीते कुछ दिनों में 2-3 दिनों में चेन्नई में एक मीटिंग हुई, चेन्नई में एक मीटिंग हुई। एनटीपीसी का ईसीए टेंडर जारी होने के बाद चेन्नई में एक मीटिंग की गई आपकी एग्जाम डेट को लेकर, जहां पर सभी आरआरबी के वरिष्ठ अधिकारी थे और यहां पर पूरी तरीके से खुलासा नहीं हो पाया कि आपकी एग्जाम डेट क्या होने वाली है। जब मीटिंग हो रही थी तब तक तो यह लग रहा था कि आप सभी की एग्जाम डेट आ जाएगी, लेकिन मीटिंग के बाद सभी बच्चों को एक बार फिर से निराशा हाथ मिली, क्योंकि ये उम्मीद थी कि हो सकता है ग्रुप डी का जो ईसीए टेंडर है वो जारी कर दिया जाए, या फिर ग्रुप डी की एग्जाम डेट दी जाए, या फिर एनटीपीसी की एग्जाम डेट दी जाए। तो मैं अब आपको एग्जाम डेट बता देता हूँ कि आपका एग्जाम कब से होने वाला है। बहुत सारे लोग बोलते हैं मार्च में एग्जाम होगा, मार्च में एग्जाम होगा, एनटीपीसी का ऐसा बोलते हैं। अप्रैल में एग्जाम होगा। मैं आपको एक चीज बता दूं, आपका जो एग्जाम है अप्रैल लास्ट से पहले कोई भी चांस नहीं है। एनटीपीसी के अप्रैल लास्ट से पहले कोई भी चांस नहीं है। भाई आपकी जब तैयारी नहीं पूरी है आरआरबी की, तो आप एग्जाम कैसे कंडक्ट कराओगे, ये आप पूरी तरीके से सोच लीजिए। 1 साल से आप तैयारी नहीं कर रहे थे, अभी तक आपने इसे टेंडर जारी किया है सिर्फ, अभी आपका एग्जाम वेंडर भी पूरी तरीके से डिसाइड नहीं हो पाया है किसको एग्जाम कंडक्ट कराना है, किसको कंडक्ट नहीं कराना है। कोई भी तैयारी इनकी पूरी तरीके से सही नहीं है। यानी आप सभी की जो सरकार है और रेल मंत्रालय है पूरी तरीके से कबाड़ बन चुका है। अब इनके पास कोई तैयारी नहीं है, तो भाई इतनी जल्दी से एग्जाम कैसे कंडक्ट करा पाएंगे। तो ये आप समझ लीजिए मई से पहले आपका एग्जाम होने के कोई भी चांस नहीं है एनटीपीसी की। यानी अप्रैल लास्ट, यानी मैं आपको क्लियर तरीके से बता देता हूं, 25 अप्रैल से लेकर यहां पर 5 मई, इसी के बीच आप सभी का एग्जाम स्टार्ट किया जाएगा। जैसा कि आप सभी को पता, हमेशा मैंने आप सभी को सही और सटीक जानकारियां प्रोवाइड कराई है। जहां से भी मैं जानकारी लेकर आया हूं पूरी तरीके से मैंने रिसर्च किया, एनालाइज किया, उसके बाद पता चला है कि आखिरकार आपका एग्जाम अप्रैल लास्ट से पहले कोई भी चांस नहीं है। अगर यहीं पर हम ग्रुप डी की बात करें तो यहाँ पर आपकी जो एग्जाम डेट जा रही है वो जुलाई में जा रही है।
आप ये समझ लीजिए। अब देखना तो ये होगा कि एनटीपीसी एग्जाम में 2 महीने का समय लगता है या फिर 2.5 महीने का समय लगता है या फिर 3 महीने का समय लगता है। उसी हिसाब से आपकी एग्जाम डेट होगी। लगभग एनटीपीसी एग्जाम के 10 दिन बाद आपको नोटिफिकेशन दिया जाएगा। 4 दिन पहले आपको एडमिट कार्ड आएगा। उसके बाद 4-5 दिन बाद आप सभी के एग्जाम कंडक्ट करा लिए जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आपको अब देखना होगा एनटीपीसी एग्जाम में कितना समय लगता है और एग्जाम कितने दिन चलता है। इसी हिसाब से ग्रुप डी का एग्जाम हो सकता है, क्योंकि ग्रुप डी का एग्जाम पहले होने के कोई भी चांस नहीं है। आप पूरी तरीके से क्लियर रहिए। जो बच्चे लगातार वेट कर रहे हैं वो अपनी तैयारी करते रहिए, तैयारी को बेहतर करते रहिए। क्योंकि सिर्फ आप ये सोच रहे हैं कि मेरी तैयारी बहुत अच्छी है क्योंकि मैंने 1 साल का समय लिया है, लेकिन इसी तरीके से आप ये भी ध्यान रखिए 2.50 करोड़ यानी 2.5 करोड़ बच्चों की तैयारी भी बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। ये आप पूरी तरीके से अपने दिमाग में फीड कर लीजिए। अगर आप थोड़ी सी गलती करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन में रुकावट आ सकती है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप अपनी तैयारी करते रहिए। एग्जाम डेट पर बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए। कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी सबसे पहले हम आपको जानकारी प्रोवाइड करेंगे।